अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल इंग्लिश टू उर्दू विद आमना आदिल। आइए आज हम लोग जानेंगे कि स्नीज़ का क्या मतलब होता है। तो स्नीज़ के जो स्पेलिंग है SNEEZE। स्नीज़ स्नीज़ का मतलब होता है छींकें या छींक। इसकी जो एग्जांपल है वो ये है कि धुआं ने इसे छींक लिया। मज़ीद तफसीर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें ताकि मज़ीद वीडियो आपको मिलती रहे।